Hello and good morning, students. As you know, the situation is right now, so we have taken this initiative to help you out and to complete your syllabus related to your board examination. So be prepared by these video lectures. And now we are taking an easy topic that is easy to understand. So our first topic is chapter number 14. So see this chapter, very important. So the margin is of this chapter for the board examination is 6 marks, and we have to cover, it means we have one question of 2 marks and another of 4 marks in your board examinations, and we have to cover important topics. First topic is mean, second is median, and third topic is mod, and last is logarithm. Here we have 3 methods to find out the mean. First is direct method, second is assumed mean method, and last is step deviation method. So this method is very important for the mean, and we have only a single method for these other topics. So these 4 topics we have to cover in this chapter, and margin of this chapter, weightage of this chapter is 6 for your board examination. 2 questions will be there, 1 of the 2 mark and 1 second of the 4 mark. So now we are starting with our first topic, and our first topic is mean. As we have already studied in the 9th class, that mean we can represent by using this x bar, and mean is equal to sum of all the observations divided by total number of observations. Okay, so sum of all the observations divided by total number of observations is known as the mean. Okay, and later on we have completed the mean in our 9th class by using class mark and frequency. Like suppose class marks are 1, 2, 3, 4 and 5, and their frequencies are 7, 3, 9, 11 and 10. And now we have to find out the mean. What is the meaning of frequency? What is the mean? Frequency means 1 comes 7 times. It means 1 jo observation hai, wo keval ek baar nahi hai. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 7 times hai. मतलब ये हमारे पास केवल 5 नंबर्स नहीं है, 7 टाइम्स वी हैव 1, 3 टाइम्स वी हैव 2, 9 टाइम्स वी हैव 3, 11 टाइम्स वी हैव 4, 10 टाइम्स वी हैव 5. इट मीन्स टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आर 10, 20, 30 एंड 40. सो 40 नंबर्स आर देयर, नॉट 5 नंबर्स. ये 5 नंबर्स नहीं है हमारे पास, टोटल मिलाकर ये 40 नंबर्स है, क्योंकि इन सबका फ्रीक्वेंसी डिफरेंट डिफरेंट है. 1 का फ्रीक्वेंसी है 7, मतलब 1 जो है वो 7 टाइम्स आ रहा है, और जो 2 है वो 3 टाइम्स आ रहा है. सो इनका जो फ्रीक्वेंसी डिफरेंट है, फ्रीक्वेंसी का मतलब है कौन सा नंबर कितनी बार आ रहा है. तो ये नंबर 7 टाइम्स है, 3 टाइम है, 9 टाइम, 11 टाइम, 10 टाइम. सो टोटल मिलाकर जो नंबर्स है वो है 40, ना कि 5 नंबर्स है. और अगर हमें अब इनका मीन फाइंड आउट करना है, सो फर्स्ट because the mean is sum of all the observation divided by total number of observation. So sum of all the observation, एक और चीज, ये i लगाने का मतलब x i का मतलब है कि इसका sequence represent करेगा. जैसे first observation x1, second observation x2, third observation x3, fourth observation x4, fifth observation x5, और frequency f1, f2, f3, f4, f5. So अब हम पहले करते हैं एफ आई मल्टीप्लाई बाई एक्स आई. मल्टीप्लाई क्यों? क्योंकि 1 जो है वो 7 टाइम्स आ रहा है. तो 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1, सारे ऑब्जर्वेशन को एड करना है. तो पहले 1 जो है उनको एक जगह कलेक्ट करेंगे और उनका एडिशन
एक जगह हम करेंगे. सो वन का खुद का एडिशन हो गया सेवन, टू है थ्री टाइम्स, तो टू प्लस टू प्लस टू इज सिक्स. सो सिंपली मल्टीप्लाई बेटर रहेगा. सो थ्री है नाइन टाइम्स, सो थ्री प्लस थ्री प्लस थ्री प्लस थ्री प्लस थ्री प्लस नाइन टाइम्स ईड करना है, दैट इज 27. फोर को ईड करना है 11 टाइम्स, सो मल्टीप्लाई इट 44. एंड फाइव को ईड करना है 10 टाइम, अगेन मल्टीप्लाई इट इज 50. सो ये तो इंडिविजुअल एडिशन है. इंडिविजुअल एडिशन मीन वन का खुद का एडिशन है सेवन, टू का जो एडिशन है वो है, टू का जो ग्रुप बन रहा है थ्री टाइम्स जो ग्रुप बन रहा है उसका एडिशन है सिक्स, थ्री के ग्रुप का एडिशन है 27, फोर के ग्रुप का एडिशन 44 और फाइव के ग्रुप का एडिशन है 50. ओके, सो अब इन सबको जब हम एक जगह ऐड करेंगे दैट इज नोन एज सम ऑफ ऑल द ऑब्जर्वेशंस. सो नाउ वी हैव टू ऐड दीज नंबर्स. सो सेवन एंड सिक्स 13, 20, 24, 2, 7, 11 एंड 13, सो 134. एंड सम का मतलब ये इसका एडिशन है, इसको रिप्रेजेंट करेंगे समेशन एफ आई एक्स आई, एंड दिस इज नॉन एज समेशन एफ आई. सो अब जो हमारा नया फॉर्मूला फ्रिक्वेंसी के लिए है वो है मीन इज इक्वल टू समेशन एफ आई एक्स आई अपॉन समेशन एफ आई, वेयर द समेशन एफ आई एक्स आई स्टैंड फॉर सम ऑफ ऑल द ऑब्जर्वेशन एंड दिस इज नॉन एज टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन. नाउ सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज. 134 divided by total number of observations are 40. So divide by 40. Okay, so 4 3 is 12. 0.134 3 is 12, and 2 is remainder 5. So 3.35 is the mean of this frequency distribution. So observation and frequency, these are given in the question, and we have to find out the mean. So observation xi, frequency means कौन सा number कितनी बार आ रहा है. 1 comes 7 times, 2 comes 3 times, 3 9 times, 4 11 times, 5 10 times. So पहले इनके group का 1 का जो group है वो 7 times है, 7 है वहाँ पर numbers, 1 7 time है, उनका हमने multiply यहाँ पर multiply करके उनका individual addition किया. Then हमने किया sum of all the observation, इन सबको add करके, and this is known as total number of observation, and then we have to use the formula summation fi xi divided by summation fi, substitute the values and then we can find out the value of mean. Okay, so ये जो है ये तो केवल और केवल 9th class तक है. अभी हम जो direct method, assuming mean method और step deviation पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे for the क्लास इंटरवल्स. जो ग्रुप डेटा होगा जिसमें ग्रुप होंगे लोअर लिमिट अपर लिमिट उसके लिए हम करेंगे मीन. ओके, डायरेक्ट मेथड, एज्यूम मीन मेथड और स्टेप डेविएशन मेथड से. सो अब फर्स्ट देखेंगे ग्रुप ऑब्जर्वेशन के लिए, ग्रुप के लिए. So now see the mean of group data. Like suppose we have class interval and frequency 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40 and 40 to 50, and their respective frequencies are 3, 7, 9, 11 and 10. And now we are finding the value of mean by using direct method. So first we have to find out the mean by using direct method. So direct method से mean find out करेंगे. So class interval का मतलब है जो इसमें upper limit ये होगा और ये होगा इसका lower limit. और 0 से 10 के बीच में जो numbers है वो कितने times आ रहे हैं, 3. 3 numbers है, कौन से हैं नहीं पता, उनका वैल्यू हमें गिवन नहीं है. बस ये है कि 0 से 10 के बीच में जो ग्रुप है उसका फ्रीक्वेंसी है 3, यानी उसके बीच में जो नंबर्स है वो इस डेटा में 3 है. ओके, सो टू फाइंड आउट द मीन बाय यूजिंग एनी ऑफ द 3 मेथड, डायरेक्ट, एज्यूम मीन एंड स्टेप डेविएशन, किसी भी मेथड से फाइंड आउट करना है, फर्स्ट वी हैव टू फाइंड आउट xi. xi मींस क्लास मार्क xi, और क्लास मार्क का फॉर्मूला होगा अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट डिवाइडेड बाय 2. सो अपर लिमिट इज 10, लोअर लिमिट 0,
एडिशन इज 10 डिवाइड बाई 2 इज 5, मतलब इन दोनों को एड करना है और 2 का डिवाइड करना है. सो 0 प्लस 10 10 डिवाइड बाई 2 इज 5. ओके, इन दोनों का एडिशन 30, 30 डिवाइड बाई 2 इज 15. देन एडिशन इज 50, 50 डिवाइड बाई 2 इज 25. एडिशन इज 70, 70 डिवाइड बाई 2 इज 35. एडिशन ऑफ दीज टू इज 90, 90 डिवाइड बाई 2 इज 45. इसका सेकेंड मेथड, इन नंबर्स के बीच में जो गेप है, गेप क्लास साइज, क्लास साइज, इनके जो क्लास साइज है वो है कितना, 10. सो क्लास साइज ऑफ दिस ग्रुप और दिस क्लास इंटरवल इज 10. और अगर हम इस 10 को हाफ में डिवाइड कर दें तो इसका हाफ बनता है 5. सो एड 5 इन ऑल द लोअर लिमिट्स. सो अगर 5 को इन सारे लोअर लिमिट में ऐड कर देंगे तो उससे बन जाएगा एक्स आई. सो क्लास साइज 10, 10 का हाफ बनेगा 5, और 5 को ऐड करेंगे हम सारे लोअर लिमिट्स में तो बन जाएगा हमारे पास एक्स आई. और आगे जो है वो हमारा बिल्कुल सिमिलर है, एफ आई मल्टीप्लाई बाई एक्स आई. सो एफ आई को मल्टीप्लाई करेंगे हम एक्स आई के साथ में. सो इन दोनों को रेस्पेक्टिव मल्टीप्लाई करना है या आई के साथ में, मतलब एफ वन मल्टीप्लाई बाई एक्स वन, एफ टू मल्टीप्लाई एक्स टू, एफ थ्री मल्टीप्लाई एक्स थ्री, एफ फोर मल्टीप्लाई एक्स फोर, एफ फाइव मल्टीप्लाई एक्स फाइव. सो मल्टीप्लाई दीज टू, 15, 15 इंटू 7 इज 105, 25 इंटू 9 इज 225, 35 इंटू 11 385 and 450. And now we have to add these. This is known as summation fi xi. So we have to add 5, 10, 15, 20, 0, 3, 5, 10, 18, 5, 8, 10 and 11. So 1180. And addition of the frequency, summation fi, is 10, 30, 40. So 40 is the sum of frequency. And we have to use the formula of mean. Mean is equal to summation fi xi divided by summation fi. Substitute the values, 1180 divided by 40. 0 to 0 cancel. And now we have to divide it by 4. So 4 to the 8, 3 remainder, 4 9 ja 0.5. So 29.5 is the mean of this group frequency data. So ye hamara first method, direct method. बिल्कुल कम से कम हमें इसे यूज में लेना है. ओके, सो डायरेक्ट मेथड के लिए हमें क्या करना है, क्लास इंटरवल एंड फ्रीक्वेंसी, दीज आर ऑलरेडी गिवन इन द क्वेश्चन, एंड देन वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ मीन. सो मीन को फाइंड आउट करने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक्स आई. एक्स आई डायरेक्ट मैथड में भी एक्स आई सबसे फर्स्ट फाइंड आउट करना होगा, एज्यूम मीन मैथड के लिए भी एक्स आई सबसे पहले फाइंड आउट करना होगा, और अगर स्टेप डेविएशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी xi सबसे पहले फाइंड आउट करना होगा. तो xi इज नेसेसरी, xi को हमें सबसे पहले फाइंड आउट करना ही है. ओके, और xi को फाइंड आउट करने का इजी मैंने मेथड बताया, इन नंबर्स में जो गेप है वो है 10 का, उसका हाफ करेंगे दैट इज 5. तो 5 को ऐड कर दो सारे के सारे लोअर लिमिट्स में एंड दैट इज द वैल्यू ऑफ xi. तो वो बन जाएगा xi का वैल्यू. देन वी हैव टू मल्टीप्लाई एफ आई विद एक्स आई, रेस्पेक्टिव एलिमेंट इनका मल्टीप्लाई होना चाहिए. ऐसा नहीं कि 3 को इससे कर दो, 3 को इससे कर दो, ऐसा नहीं. सो एफ वन एक्स वन से, एफ टू एक्स टू से, एफ थ्री एक्स थ्री से. सो रेस्पेक्टिव एलिमेंट मल्टीप्लाई होंगे, देन वी हैव टू एड दीज एलिमेंट्स. दिस इज नोन एज समीशन एफ आई एक्स आई 1180, और साथ में एफ आई का एडिशन समीशन एफ आई. और देन हमें मीन के लिए फॉर्मूला यूज में लेना है, समीशन एफ आई एक्स आई डिवाइड बाई समीशन एफ आई. सो 1180 divided by 40, 0 to 0 cancel, and then we have to divide it. 29.5 is the value of mean. So ye hai mean by using direct method. Now see the second method, assume mean method for the same question. Now we are solving the same question by using assume mean method.
एज्यूम मीन मेथड, इसमें हमें एज्यूम करना होगा एक मीन का वैल्यू. ओके, सो एज्यूम मीन मेथड हो, डायरेक्ट मेथड हो, चाहे स्टेप डेविएशन मेथड हो, सबसे फर्स्ट मैंने तुम्हें यही बताया था, फर्स्ट वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स आई एंड एक्स आई ओनली. तो एक्स आई को एक बार फिर से देखते हैं कि एक्स आई को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे. एक्स आई के लिए जो क्लास इंटरवल है उसके बीच में गेट, गेट कितने का है 10, एंड 10 डिवाइडेड बाई 2 इज 5. सो 5 बनेगा और 5 को ऐड करना है इन सारे लोअर लिमिट में. इसमें ऐड करेंगे 5, 15, 25, 35, 45. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ एक्स आई, एक्स आई बन गया. अब एज्यूम मीन में हमें इनमें से पहले से ही किसी एक वैल्यू को एज्यूम करना है. ए हमें एज्यूम करना, उसे हम ए कहेंगे, एज्यूम मीन होगा वो हमारा, और उसे हम ए कहेंगे. ए हमें कहाँ से एज्यूम करना है, एक्स आई में से. वो 5 भी हो सकता है, 15 भी पॉसिबल है, 25 भी, 35 भी, 45 भी, देखो वो कोई सा भी हो सकता है. बात ये है ए का वैल्यू एज्यूम करने की जरूरत क्या है, और मीन अगर एक मेथड से फाइंड आउट हो सकता है तो इसके 3 मेथड्स क्यों है. बात है केवल और केवल कैलकुलेशन की. केवल कैलकुलेशन हमें ईजी करना है. ईजी कैलकुलेशन के साथ में हम आगे से आगे मेथड पे जाते हैं. लाइक सपोज हम एक बाइक ड्राइव कर रहे हैं. सो बाइक अगर मान लो कि हमारा 20 पर है स्पीड, और अगर मान लो कि हम उसे 60 या 70 पर चलाना चाहते हैं, तो ठीक है इतना स्पीड अच्छा नहीं है, लेकिन अगर मान लो लाइक 50 या 60 पर अगर बाइक को चलाना चाहते हैं तो क्या सेकंड गियर में ही वो चल जाएगा, उसको गियर भी तो चेंज करना होगा. तो बिल्कुल सिमिलर वे में अगर हमें इसका कैलकुलेशन कम करना है तो हमें मेथड चेंज करना होगा. डायरेक्ट मेथड थोड़ा सा लेंथी कैलकुलेशन होगा, एज्यूम मीन कैलकुलेशन थोड़ा सा चेंज होगा, कम हो जाएगा, एंड देन स्टेप डिविजन मेथड सबसे कम उसमें कैलकुलेशन रहेगा. सो ये तीनों मेथड्स हमारे केवल और केवल कैलकुलेशन के बेसिस पर 3 मेथड्स है, और इन तीनों में केवल हमें कैलकुलेशन का ही फर्क मिलेगा. सो एज्यूमिंग मेथड को हम यूज में ले रहे हैं कि अगर हमें डायरेक्ट मेथड में ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ रहा है, कि लाइक इनका मल्टीप्लाई थोड़ा बड़ा बन रहा है, तो हमें मेथड को चेंज करना है और एज्यूमिंग पे जाना है. सो एज्यूमिंग के लिए हमें करना क्या है, किसी वैल्यू ए को हमें एज्यूम करना है. कहाँ से करना है, एक्स आई में से करना है. वो 5 भी कर सकते हैं, 15 भी, 25 भी, 35 भी, 45 भी, कुछ भी. या फिर इनमें अगर 30 नहीं है, मैं 30 को भी एज्यूम कर सकता हूँ. ए का वैल्यू 30 पॉसिबल है, 100 पॉसिबल है, 1000 पॉसिबल है. सो ए का वैल्यू हम जो मर्जी है वो ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है. बट अगेन वी आर टॉकिंग अबाउट द कैलकुलेशन. सो कैलकुलेशन को कम करना है. सो एक्स आई के ऑलमोस्ट मिडिल में से हमें नंबर लेना है. सो मिडिल में से नंबर को हमें ए एज्यूम करना है. अदरवाइज ऑलरेडी मैंने बता दिया है, वी कैन एज्यूम द वैल्यू ऑफ ए, कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, 5 लेना चाहे, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, कुछ भी. इसकी आंसर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट मैटर करता है कैलकुलेशन. और कैलकुलेशन को कम करने के लिए हम अप्रोक्स मिडिल में से नंबर को एज्यूम करेंगे, और हमने अभी ए को एज्यूम किया है 25. सो ए इज 25, और ए को अब फाइंड आउट करने से अब हम उसका फाइंड आउट करेंगे डीआई. डीआई मीन्स डेविएशन, कितना डिफरेंस है ए के साथ में, ये जो हमारे ऑब्जर्वेशन है वो कितना डिफरेंस रखते हैं, 5 का 25 के साथ कितना डिफरेंस है, कितना डिस्टेंस है, 15 और 25 के बीच में कितना डिफरेंस है, 25 25 के बीच में कितना डिफरेंस है, एंड डिफरेंस वी हैव टू रिप्रेजेंट बाय यूजिंग एक्स आई माइनस ए. तो डी आई का फॉर्मूला है एक्स आई माइनस ए. तो डी आई को फाइंड आउट करेंगे एक्स आई माइनस ए, मतलब चाहे ए छोटा हो चाहे बड़ा हो, वी हैव टू सब्ट्रैक्ट द वैल्यू ऑफ ए फ्रॉम एक्स आई ओनली. तो एक्स आई 5 माइनस 25, तो 5 माइनस 25 इज नेगेटिव 20. याद रखो वी आर सब्ट्रैक्टिंग 25 फ्रॉम 5, तो 5 माइनस 25 इज नेगेटिव 20, क्योंकि नेगेटिव नंबर इज मोर देन पॉजिटिव वैल्यू. सो आंसर इज नेगेटिव, नेगेटिव 20. देन सेकेंड वैल्यू, 15 माइनस 25 इज नेगेटिव 10. फिर अगला फाइंड आउट करते हैं, 25 माइनस 25 इज 0. नेक्स्ट डी आई फाइंड आउट करते हैं, 35 माइनस 25 इज पॉजिटिव 10. एंड नेक्स्ट, 45 माइनस 25 इज पॉजिटिव 20.
तो ये वैल्यू है हमारे पास डी आई का। अब नेक्स्ट हम देखते हैं इसके लिए फॉर्मूला, फॉर्मूला भी बनाना जरूरी है। आगे हमें क्या स्टेप लेना है ये एक बार फॉर्मूला से ही क्लियर होगा। एक बार मैं इसका फॉर्मूला जो है उसका डेरिवेशन समझा देता हूँ, उससे इजी हो जाएगा। ओके सो डायरेक्ट मेथड में हमने ऑलरेडी किया है, मीन इज इक्वल टू समेशन एफ आई एक्स आई डिवाइडेड बाय समेशन एफ आई, बट वी कैन नॉट यूज दिस फॉर्मूला नाउ बिकॉज हमने तो एक्स आई को बदल दिया है, या फिर ये कहें हमने अपडेट कर दिया। तो एक्स आई को अगर हमने चेंज कर दिया है देन वी कैन नॉट यूज एक्स आई हियर। तो एक्स आई को हमें यहाँ से हटाना होगा, कैसे हटाना होगा इसकी हेल्प से। सो डी आई इज ऑलरेडी इक्वल टू एक्स आई माइनस ए ट्रांसपोज ए हियर, देन डी आई प्लस ए इज इक्वल टू एक्स आई, सब्स्टिट्यूट यूज दिस वैल्यू एट द प्लेस ऑफ एक्स आई। सो समेशन एफ आई इंटू डी आई प्लस ए डिवाइड बाई समेशन एफ आई। सो अब इसे मल्टीप्लाई करेंगे, ये समेशन एफ आई से समेशन एफ आई जो है उससे कैंसिल कर दें, ये पॉसिबल नहीं है। देखो समेशन एफ आई और समेशन एफ आई ये दोनों यहाँ कैंसिल नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि ये पहले इससे मल्टीप्लाई होगा, समेशन तो बाद में वर्क करेगा। ओके एक एग्जाम्पल देखो, लाइक सपोज कि हमें करना है जैसे 2a प्लस 3a प्लस 4a डिवाइडेड बाय a, तो यहाँ से इन सबको हम a को कॉमन ले सकते हैं या फिर इनको 8 भी कर सकते हैं, 4 एंड 3 7, 7 एंड 2 9, तो इस तरह से 8 भी कर सकते हैं। बट अगर मान लो यहाँ x आ जाता है देन वी कैन नॉट 8, सो या फिर यहाँ पर y आ जाता है तो a को हमने कॉमन लिया, देन वी हैव 2 हियर 3y एंड 4x डिवाइडेड बाय a, a से a कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये सेम नंबर है कॉमन ले लिया। लेकिन अगर यहाँ पर ये इस तरह से है तो f1 x1 प्लस f2 x2 प्लस f3 x3 डिवाइडेड बाय समेशन fi का मीनिंग f1 प्लस f2 प्लस f3, और अब इन दोनों को हम कैंसिल नहीं कर सकते क्योंकि ये पहले इससे मल्टीप्लाई होगा, समेशन बाद में वर्क करेगा। तो समेशन बाद में, इसलिए समेशन एफ आई से समेशन एफ आई कैंसिल नहीं होगा। ओके अगर यहाँ कॉन्स्टेंट नंबर होता लाइक सपोज एफ वन की जगह केवल एफ एक्स वन एफ एक्स टू एफ एक्स थ्री डिवाइड बाय एफ वन प्लस एफ टू प्लस एफ थ्री, तो अब यहाँ से एफ जो है वो इजीली कॉमन आ सकता है। तो कॉन्स्टेंट नंबर, क्योंकि यहाँ आई लगा हुआ है, आई का मतलब एफ आई, वो चेंज हो रहा है, एफ वन का वैल्यू कुछ और है, एफ टू का वैल्यू कुछ और है, एफ थ्री का वैल्यू कुछ और है, सो इनके वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट है, इसलिए हम इनको एक साथ कैंसिल नहीं कर सकते, ये पहले मल्टीप्लाई होगा। सो मल्टीप्लाई करते हैं, समेशन एफ आई डी आई प्लस समेशन एफ आई इंटू ए डिवाइड बाय समेशन एफ आई। ओके डिस्ट्रीब्यूट करते हैं दोनों के डिवाइड में अलग अलग, सो समेशन एफ आई डी आई अपॉन समेशन एफ आई प्लस समेशन एफ आई इंटू ए डिवाइड बाय समेशन एफ आई, बिकॉज ए हमारे पास एक कॉन्स्टेंट नंबर है और कॉन्स्टेंट नंबर समेशन के बाहर चला जाएगा। क्यों? समेशन एफ आई इंटू ए, इसका मतलब है एफ वन ए प्लस एफ टू ए प्लस एफ थ्री ए, सो इसमें से तो ए को कॉमन ले लेंगे और अंदर बचेगा एफ वन प्लस एफ टू प्लस एफ थ्री, और ये जो एडिशन है इसी को तो बोलते हैं समेशन एफ आई, और ए निकल गया समेशन के बाहर। तो अगर कोई कॉन्स्टेंट नंबर मल्टीप्लाई में है, समेशन के अंदर है, तो उसको हम इजीली बाहर निकाल सकते हैं। तो ए हमारा बाहर आ जाएगा यहाँ से, और अब ये बनेगा समेशन एफ आई डी आई अपॉन समेशन एफ आई प्लस ए मल्टीप्लाई बाय समेशन एफ आई डिवाइड बाय समेशन एफ आई, और अब ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। देन नाउ वी हैव द फॉर्मूला फॉर द मीन, ए प्लस समेशन एफ आई डी आई डिवाइड बाई समेशन एफ आई। सो टू सॉल्व द टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ मीन बाई यूजिंग एज्यूम मीन मैथड, वी हैव टू यूज दिस फॉर्मूला ए प्लस समेशन एफ आई डी आई डिवाइड बाई समेशन एफ आई। तो एफ आई डी आई मतलब अब एफ आई को हमें मल्टीप्लाई करना होगा डी आई से, सो एफ आई मल्टीप्लाई बाई डी आई, एफ आई मल्टीप्लाई बाई डी आई। सो एक बार दोबारा से इसे ऑब्जर्व करते हैं कि हमने क्या किया है। क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी ये दोनों ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है। टू फाइंड आउट द मीन बाई यूजिंग एज्यूम मीन मेथड, फर्स्ट वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स आई, एक्स आई मीन्स क्लास मार्क, और वो हमने कैसे फाइंड आउट किया, डिफरेंस बिटवीन दीज टू वैल्यूज इज 10, और 10 का डिवाइड 2 से करना है, सो 10 डिवाइड बाई 2 इज 5,
5 को 8 करना है लोअर लिमिट्स में, देन इट बिकम्स 5, 15, 25, 35, 45. तो ये बन जाएगा एक्स आई का वैल्यू. ओके देन नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द डेविएशन, इट मीन्स डी आई. डी आई इज इक्वल टू एक्स आई माइनस ए. तो एक्स आई माइनस ए, एक्स आई में से ए को करना है सब्ट्रैक्ट, एक्स आई की हर एक वैल्यू में से ए को सब्ट्रैक्ट. सो 5 माइनस 25 माइनस 20, 15 माइनस 25, 25 माइनस 25, 35 माइनस 25, 45 माइनस 25. और आगे अब हमें करना है एफ आई इंटू डी आई. सो एफ आई इंटू डी आई मल्टीप्लाई दीज टू, नेगेटिव 60, 7 इंटू माइनस 10, नेगेटिव 70, 9 इंटू 0 इज 0, 11 इंटू 10 इज 110, देन 10 इंटू 20 इज 200. सो अब इन सबको एड करना है. एड करने के लिए नेगेटिव वैल्यूज 130, दीज आर पॉजिटिव वैल्यूज 310, विच इज ग्रेटर पॉजिटिव. सो पॉजिटिव वैल्यू इज ग्रेटर, सो सब्ट्रैक्ट द नेगेटिव नंबर फ्रॉम पॉजिटिव. सो 310 माइनस 130 इज 180. दिस इज द वैल्यू ऑफ समेशन एफ आई डी आई. सो समेशन एफ आई डी आई इज 180 एंड समेशन एफ आई इज ओनली 40. एंड दिस इज द डेरिवेशन ऑफ द फॉर्मूला फॉर एज्यूम मीन मैथड. Okay, so now we have to use this formula. Mean is equal to summation fi di divided by summation fi. Summation fi di is, plus a. So summation fi di is 180 divided by summation fi is 40. And plus, what is the value of a? A is 25 here. Then 0 to 0 cancel. Divided, it's 4.5 plus 25. And addition of these is 29.5. So the value of mean of this data, this group data, is 29.5, and this is by using assumed mean method. Now see one more question by using this method, assumed mean method. Okay, see one more example by using assumed mean method. Okay, now see this question. We have to find out the value of mean by using assumed mean method. So again, we have to find out the value of xi. Xi means the middle value of class interval, each class interval. So difference, or we can say that class size of these class intervals are 8. And 8 divided by 2 is 4. So 8, 4 in all the lower limits. So it becomes 4, 12, 20, 28, and 32 plus 4 is 36. So how can we find out the value of xi? Say this again. Difference between each class interval is 8. In numbers ke beech mein jo gap hai, wo 8 ka hai. 8 ka karna hai half, wo jayega 4. और 4 को ऐड करना है सारे लोअर लिमिट्स में. सो 8, 4 इन ऑल द लोअर लिमिट्स, दिस इज नोन एज xi. ये बन जाएगा xi. देन वी हैव टू एज्यूम द वैल्यू ऑफ a, मिडिल मोस्ट वैल्यू ऑफ xi, एंड दैट इज 20. एंड नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ di. di इज इक्वल टू xi माइनस a. सो xi में से सब्ट्रैक्ट करना है a को, xi माइनस a. So 4 minus 20, negative 16, 12 minus 20, negative 8, 20 minus 20, 0, 28 minus 20 is 8, 36 minus 20 is 16. So this is the value of di. And then di ke baad hume find out karna hai fi into
डीआई, तो एफआई को हम मल्टीप्लाई करना है डीआई से, सो एफआई मल्टीप्लाई बाय डीआई, सो 11 मल्टीप्लाई बाय माइनस 16 इज माइनस 176, देन 16 वी हैव टू मल्टीप्लाई बाय माइनस 8 इज नेगेटिव 128, 4 मल्टीप्लाई बाय 0 इज 0 ओनली, एंड 9 इंटू 8 इज 72 and 16 into 10 is 160. These two numbers are negative and these two are positive. So add these two values, so it becomes 2 and 23. Okay, and addition of these 14, 7, 0 and 3 minus 304. So which is the greater value, 232 or 304? I think 304. And negative is more than positive, so addition of fi into di is negative only, so subtract 232 from 304, so it becomes 2 here and 7, so negative 72. Okay, so negative 72 is the fi di, so it's summation fi di, and here summation fi is equal to 11 and 16 is 27 and 4, 31, 40, and then 50. So summation fi is 50, and summation fi di is negative 72. And now we have to use the formula of mean, a plus summation fi di divided by summation fi. Substitute the value of a is 20, plus fi di is negative 72, divided by summation fi is 50. Okay. So 20 plus minus is minus, and now we have to divide this value by 50, so 50 ka divide karenge isme, so it becomes 5 one time point 2 remainder, so 5 4 is a 20 and 4, so 1.44 time, and now we have to subtract 1.44 from 20, so it becomes 18.56. Okay, so 18.56 is the value of mean by using Azure Mean method of this group frequency data. So class interval and frequency, these are already given in the question, and we have to find out the mean. So first we have to find out xi kis tarah se find out karna hai, inke beech mein jo gap hai wo 8 ka hai, half karenge 4, lower limit mein add kar do, xi ban gaya. Uske baad इसमें से एज्यूम करना है किसी वैल्यू a को, a is 20, मिडिल में से एज्यूम करेंगे, एज्यूम करने को कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं, बट कैलकुलेशन कम होगा अगर हम मिडिल में से एज्यूम करेंगे, सो a इज इक्वल टू 20, एंड देन सब्ट्रैक्ट द वैल्यू ऑफ a फ्रॉम xi, xi में से a को सब्ट्रैक्ट करेंगे जो कि बन जाएगा di का वैल्यू, सो 4 माइनस 20 माइनस 16, 12 माइनस 20, 20 माइनस 20, 28 माइनस 20, 36 माइनस 20, देन एफ आई को मल्टीप्लाई करना डी आई से, तो ये एफ आई है, ये डी आई है, मल्टीप्लाई करना है रेस्पेक्टिव एलिमेंट को, नेगेटिव वाली वैल्यूज एक जगह एड होगी, पॉजिटिव वाली वैल्यूज एक जगह एड होगी, और इन दोनों का जो डिफरेंस है वो अपने आप बन जाएगा, नेगेटिव इज मोर देन पॉजिटिव, सो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, नेगेटिव नंबर बन जाएगा. ओके, देन यूज द फॉर्मूला ऑफ मीन फॉर एज्यूम मीन मेथड, ए प्लस समीशन एफ आई डी आई डिवाइड बाई समीशन एफ आई, द वैल्यू ऑफ ए इज हियर 20, fi di is negative 72, और summation fi का value है 50, इसको divide करेंगे, and then we have to subtract it, okay, and this is our answer for the value of mean, तो ये है mean का value, okay, by using assume mean method, okay, now we have third method हमारा step deviation method, and it's very important method, so see this very carefully. Okay, so now we are finding the value of mean by using step deviation method. Like suppose class interval and frequency, these are already given in the question, like it's 0 to 7. Thank you.
So class interval and frequency, these are already given in the question, and now we have to find out the value of mean by using step deviation method. Okay, to find out the value of mean by using any method, first we have to find out xi. xi सबसे पहले find out करना है method कोई भी हो, और xi के लिए already बताया है इनके बीच में gap. Okay, so difference between these values is 7, और 7 का जब हम half करेंगे that is equal to 3.5, and 8 3.5 in all the lower limits. So 3.5 plus 0 3.5, 8 it 10.5. इसमें ऐड करेंगे 17.5, then it becomes 24.5, then 31.5 and 38.5. So this is the value of xi. डेसिमल में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. स्टेप डिवीजन मेथड है, कैलकुलेशन इजी से इजी बना देगा. सो इस मेथड पर हम इसीलिए जा रहे हैं क्योंकि अगर हम डायरेक्ट मेथड से करें सो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होगा. fi into xi कितना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगा. ओके, और अगर हम स्टेप डिवीजन मेथड पे जाए तो अभी देखेंगे कितना इजी बन जाता है ये. सो फर्स्ट वी हैव टू एज्यूम द वैल्यू ऑफ ए. ए का वैल्यू वहाँ यहाँ पर भी सेम एज्यूम करना है. di तक का प्रोसेस हमें बिल्कुल सेम सॉल्व करना है जो कि हमने एज्यूम मीन मेथड में सॉल्व किया था. सो ए हम एज्यूम करेंगे इसके मिडिल में उस वैल्यू को. सो वी हैव 6 ऑब्जर्वेशन और मिडिल में नंबर है 2. सो इन दोनों में से किसी को भी ए एज्यूम करें उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो लाइक सपोज ए इज 17.5, तो ए का वैल्यू हमने एज्यूम किया है 17.5, एंड नाउ वी आर फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ di. di इज इक्वल टू xi माइनस ए. तो xi माइनस ए, xi के वैल्यू में से ए के वैल्यू को हम करेंगे अब सब्ट्रैक्ट. सो 3.5 माइनस 17.5 इज नेगेटिव 14, 10.5 माइनस 17.5 नेगेटिव 7, सब्ट्रैक्ट करते हैं 0, 24.5 माइनस 17.5 इज पॉजिटिव 7, पॉजिटिव 14, और इसमें से सब्ट्रैक्ट करें देन इट बिकम्स पॉजिटिव 21. ओके, सो दिस इज द वैल्यू ऑफ di. di तक हमने सेम प्रोसेस सॉल्व किया है. अब हमारा स्टेप डिवीजन मेथड थोड़ा चेंज होगा. di तक हमने बिल्कुल एज्यूम मीन मेथड तक किया है, अब fi से मल्टीप्लाई नहीं करना. अब हमें एक और वैल्यू एज्यूम करना है h. h मतलब एक नंबर, एक कॉमन नंबर होगा, हाईएस्ट नंबर होगा जो कि di के अंदर डिवाइड कर सकता है. ऑल दीज नंबर्स आर डिविजिबल बाय 7. ओके, सो h का वैल्यू होगा 7. a हमारा कौन सा नंबर है xi के मिडिल में से, मिडिल में दो आ गए, किसी को भी एज्यूम कर लो. व्हाट इज h? h वो नंबर होगा, हाईएस्ट नंबर होगा जो इन सारे di के अंदर कर सकता है डिवाइड. तो इन सारे नंबर्स में डिवाइड हो सकता है 7 का, और 7 का डिवाइड हो रहा है तो h को एज्यूम करेंगे 7. एक और खास बात, यहाँ हमने जब गैप को ऑब्जर्व किया था तो यहाँ जो डिफरेंस है वो भी 7 का ही है. तो 7 का डिफरेंस है. अगर हमारा डेटा कंटिन्यूस होता है तो इनके बीच में आने वाला गैप और यहाँ डिवाइड करने वाला नंबर दोनों एग्जैक्टली सेम ही होते हैं. हाँ, अगर ये डेटा डिसकंटिन्यूस है तो ये दोनों चीज मैच नहीं करती. तो फिलहाल हमारा कंटिन्यूस का मतलब एक इंटरवल जहाँ खत्म हो रहा है नेक्स्ट वहीं से स्टार्ट होना चाहिए, उसको बोलते हैं कंटिन्यूस डेटा. तो ये डेटा कंटिन्यूस है, तो इधर जो गैप आएगा और यहाँ जिसका डिवाइड होगा वो सेम होगा. तो यहाँ जिसका डिवाइड हो सकता है उस नंबर को हमने एज्यूम किया है h, और h का वैल्यू है 7. नाउ डिवाइड इट, और उससे हम बनाएंगे एच आई यू आई. यू आई होगा डी आई डिवाइड बाई एच. तो डी आई के वैल्यूज में हमें डिवाइड करना है एच का 7 का. 7 का डिवाइड करेंगे माइनस 2, डिवाइड बाई 7 माइनस 1, 0, डिवाइड बाई 7 पॉजिटिव 1, पॉजिटिव 2 एंड पॉजिटिव 3. सो दीज आर द वैल्यूज ऑफ यू आई. तो यू आई में हमने कन्वर्ट कर दिया, तो अब तो फॉर्मूला भी दूसरा बनाना पड़ेगा क्योंकि फर्स्ट फॉर्मूला में हमने एक्स आई को यूज में लिया था, सेकेंड में डी आई, और हमने अब थर्ड अपडेट कर दिया यू आई. तो अब यू आई के लिए फॉर्मूला ऑब्जर्व कर देंगे क्या बनाएंगे. ओके, फर्स्ट हमने बनाया था मीन इज इक्वल टू समेशन एफ आई एक्स आई डिवाइड बाई समेशन एफ आई, जो डायरेक्ट मेथड के लिए था. सेकेंड इज फॉर एज्यूम मीन मेथड ए प्लस समेशन एफ आई डी आई डिवाइड बाई समेशन एफ आई, और अब थर्ड बनाएंगे हम फॉर स्टेप डिवीजन मेथड, वो क्या बनेगा. ओके, सो एज्यूम मीन मेथड तक हम ऑलरेडी पहुंच चुके हैं. ए प्लस समेशन एफ आई डी आई डिवाइड बाई समेशन एफ आई, बट नाउ वी कैन नॉट यूज
DI, because हमने DI को चेंज करके UI में बना दिया है, तो अब यहाँ से DI को हटाएंगे और यहाँ से हटाएंगे. UI is equal to DI divided by H, it means we can say that DI is equal to UI into H. So substitute this value at the place of DI. So A plus summation FI, at the place of DI we have to write UI into H divided by summation FI. So A plus, ये जो कॉन्स्टेंट वैल्यू है ये जो बदल नहीं सकती. यू आई तो बार बार बदल रहा है. यू आई का वैल्यू कभी माइनस टू होता है, कभी माइनस वन होता है, जीरो वन टू थ्री, लेकिन एच नहीं बदल रहा. एच तो कॉन्स्टेंट है, सेवन है, फिक्स है. तो एच जो है वो समीशन के बाहर चला जाएगा. सो ए प्लस समीशन एफ आई यू आई डिवाइड बाई समीशन एफ आई मल्टीप्लाई बाई एच. सो दिस इज आवर फॉर्मूला फॉर स्टेप डेविएशन मेथड. सो ए प्लस समीशन एफ आई यू आई divide by summation fi multiply by h. So this formula we have to use now. It means first we have to multiply fi with ui. So direct method mein fi ko multiply kiya tha xi se. Step deviation assuming method mein fi di ke saath, aur ab hoga fi ui ke saath. To yahan fi xi, fi di, aur ab hoga fi ui. So fi को मल्टीप्लाई करना है ui के साथ में. सो राइट हियर fi इंटू ui, और देख सकते हैं कितना इजी कैलकुलेशन है. यहाँ मल्टीप्लाई करना और ये मल्टीप्लाई करना कितना इजी है. सो 4 मल्टीप्लाई बाय माइनस टू, माइनस एट, नेगेटिव 11, 16 इंटू जीरो इज जीरो ओनली, देन 9 इंटू वन इज 9, 3 इंटू टू इज 6, एंड 7 इंटू थ्री इज 21. These two values are negative, negative 19. These three values are positive, it becomes positive 36. And now, positive value is more than negative value. So, summation FIUI is positive 17. Okay, then, summation FI, we have to write here. Summation FI, add these values, 4, 20, 40 and 50. So now, mean is equal to a plus summation fi ui divided by summation fi multiplied by h. Substitute the value of a. A is 17.5. fi ui is 17. Divide by summation fi, 15. Multiply by the value of h is 7. Okay, so now 17.5 plus multiply these, because ye jo denominator hai ये इसके नीचे नहीं है, तो इसको लास्ट में यूज में लेना है. पहले इसे पूरी तरह से हमें केवल और केवल डेसिमल में कन्वर्ट करना है. ये पूरी तरह से डेसिमल में कन्वर्ट होगा, उसी के बाद हम यहाँ पर फिर 17.5 को काम में लेंगे और उससे हम ऐड करेंगे. सो 17.5 प्लस नाउ डिवाइडेड बाय 50. सो 5 2 10 पॉइंट, it becomes 5 3s are 50, and 4 8 time. Add these values, it becomes 8.19. So 19.88 is the value of mean by using step deviation method. So step deviation method se hame solve karna hai to pehle hum xi find out karenge similar way se. DI भी हमारा सिमिलर वही assuming मेथड वाला है कि इसमें से किसी वैल्यू को मिडिल में से A मानना है और XI में से सब्ट्रैक्ट करना है जिससे बन जाएगा DI. और DI के अंदर एक कॉमन नंबर का डिवाइड होगा हाईएस्ट, जिसको बोलेंगे H, और H का DI में डिवाइड करने पर बनेगा UI, और लास्ट में हमें मल्टीप्लाई करना है FI को UI के साथ. सो FI मल्टीप्लाई बाई UI. ओके, कुछ वैल्यूज नेगेटिव होगा, कुछ पॉजिटिव होगा. नेगेटिव एक जगह, पॉजिटिव एक जगह, और इन दोनों का कैलकुलेट करेंगे तो समीशन एफ आई यू आई बन जाएगा 17. एंड देन सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज. ओके, ये फॉर्मूला जो है इसमें वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करेंगे. ये हमारे तीनों फॉर्मूलाज है, डायरेक्ट मैथड, एज्यूमिंग मैथड एंड स्टेप डेविएशन मैथड. सो ए का वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे, यहाँ हमने एज्यूम किया था 17.5, एफ आई यू आई हमने यहाँ पर पुट किया है 17, डिवाइड बाय समीशन एफ आई इज 50, and multiply by the value of h is 7. Multiply these two, divide it by 50, and then we have to add these. So these are three methods to find out the value of mean. Okay, so please try these questions from your book, exercise 14.1. okay, so we will discuss median in our second lecture.